वेलकम अगेन। इन दिस क्लास हम लोग ये समझने की कोशिश करेंगे अ न्यू टाइप ऑफ सेट दैट इज नोन टू बी सबसेट, SUBSETS, सबसेट। सबसेट क्या होते हैं? सबसेट एज द वर्ड सजेस्ट यू, सब मीन्स पार्ट एंड इट इज सेट कंबाइनिंग both of this term, मतलब meaning of this term, what we have, subset represents part of a set. That means, it is a part formed from the set. एक कोई original set है और उसके अगर हम हिस्से करेंगे तो वो जो part आएगा that part is a subset. That means, subset is a smaller or equal to the original set. That means, the number of element or the element itself are contained into the some other set. That means, for an example, let us take an example. Here, M is a set. M is a set containing element X. Now, what is X here? X is for three letters of English alphabet. From this set builder notation of a set, what we have A, B, C. These are the first three letters of the English alphabet. So, M is a set containing A, B, C. Now, for the meaning of subset, what is a subset? Subset is all those sets containing any or all of this, containing any of these elements or all of these elements or two of these elements in a set. Likewise, B, C. Remember this, ध्यान दीजिएगा इसको. X एक सेट है जिसमें B और C है और M एक सेट है A, B, C. So, B and C of this set is contained here over in set X. And therefore, we may say X is a part of M. ध्यान दीजिएगा इस चीज को. Now, consider Y, another set. In Y, we have two elements B and D. Is Y a subset of M? No. Because it contains one more element which is not present in the original set. That means a subset is a set that contains element only and only from the original set of which it is a subset. For an example, if we have to write the subset of M, means if there is any of these is a subset of M, then it should contain the element only from M. Means in Y, there is an element D which is not in M and therefore this Y is not a subset of M even though it is smaller than M. For subset, humne kya kaha? It should be either smaller or equal to. The meaning of smaller or equal to kya hua? Ki jo set naya hoga, jo subset hoga, wo isse chota hoga ya iske barabar hoga. Chota matlab isse kam element aur wahi element hone chahiye. Ya iske barabar bhi, jaise ki Z. Z को अगर आप ध्यान दो, Z एक सेट है जिसके अंदर B है, A है, C है. ध्यान दीजिएगा, Z एक सेट है जिसके अंदर B भी दिया है, A भी दिया है और C भी दिया है. Now, ये B, A, C वही एलिमेंट है जो A, B, C है. ऑर्डर मटेरियल नहीं होता है, हर क्लास में हमने बताया. तो यहाँ A, B, C लिखा है, यहाँ B, A, C लिखा है. And this is a part of this or not? तो सबसेट में हमने बताया, it is a part because subset is a set which is smaller or equal to the original set containing the element only and only from the original set. Means this is a set equivalent to this. Number of elements are equal in both of the sets and the element in this subset is taken from original set M. Means ये जो elements हैं वो सिर्फ यहीं से आए हैं. इसके अलावा कोई नया element नहीं है. जैसे कि यहाँ पे अगर आपने देखा तो इसमें एक element तो इससे लिया गया है, but the other element is not from M and therefore Y does not form the subset of M. Y, X and Z both form the subset of M because it has the characteristics. That means it is the part. It shows that it is a part of the original set M. Means if you break the set M, you find X as well as Z. How we break M to form the subset? We abhi hum log discuss karenge. Further, one more important thing to note down that A. Take an example of set A. A is empty set. Remember, hum log last class mein discuss kiye the. Empty set, null set, void set.
state that contains no element. There is nothing left over. That is only a blank space is there. A state containing the blank space is known to be the empty state. Now, if this state is a part of this, ध्यान दीजिएगा, सोचिए जरा, दो सेकंड के लिए कि क्या ये सेट इसका पार्ट हो सकता है, मतलब क्या A सबसेट हो सकता है? अगर ये कंप्लीट सेट इसका सबसेट है, तो क्या ये भी इसका पार्ट हो सकता है जिसमें कोई एलिमेंट ना हो? Yes, it is a part because blank space is always available everywhere and by this rule we say that empty set is subset of every set. ध्यान दीजिएगा and every set, every empty set, empty set is a subset of every set as well as a complete set. Complete set मतलब original set जो है. हर set अपने आप का subset है. ये दो बातें जो निकल करके आ रही हैं हमारे पास, तो ध्यान देने वाली ये क्या आ रही है कि हमको हमेशा ध्यान रखना है. पहली बार कि empty set is a subset of every set. And the second most important set, point, each set, हर एक set, each set is subset of itself also. हर set अपने आप का subset है. क्यों? क्योंकि subset की definition में हमने कहा कि it is a part of a set. ऐसा part जो अपने elements को original set से ही consider करेगा, वही में से निकाल के रखेगा. तो ये एक set जो बना है, इसमें जो भी element है, वो इसी से लिए गए. भले सारे के सारे ही क्यों ना ले लिए गए, लेकिन वो इसी से consider किए गए हैं, और कोई भी नया element इसके अंदर present नहीं है. And that is why this set is also a subset of this. Now, ये तो हमने जाना कि subset क्या होता है. हमने उसको breakdown भी किया. It is a part of a set. A part of a set means it should be always less than or equal to the original set and the elements come from the original set only. These are the conditions to form a subset. Now, further, how to represent subset? हम subset को दिखाएंगे कैसे? जैसे यहाँ पे इस examples में हमने लिखा है कि X और Z दोनों ही X, Z और A तीनों ही हमारे M के subset हैं. So how we will write? We write like this: X is a subset of M. Z is a subset of M. आप ये भी लिख सकते हो, X is a subset of Z. ध्यान दीजिएगा, X is a subset of Z. फिर आप ये भी लिख सकते हो, A is a subset of M. A is a subset of X. A is a subset of Y. A is a subset of Z. ध्यान दीजिएगा, ये भी हम लिख सकते हैं. तो A सबका सबसेट है क्योंकि ये empty set है. Empty set is a subset of every set. तो जितने भी example हैं, तो empty set सबका सबसेट है. एक line और लिखी हमने, each set is a subset of itself. हर set अपने आप का सबसेट है. From this point we can write like this that X is a subset of X, Y is a subset of Y, and likewise also A is a subset of A. That means empty set itself is a subset of A. So ओरिजिनल के कारण भी ले सकते हो और एम्प्टी सेट तो सबका सबसेट होता है तो वो सबके सबसेट में भी आएगा. वन मोर थिंग टू नोट इट डाउन, आपने आज तक एक साइन पढ़ा होगा, एक ये वाला और एक ये वाला. ये है लेस देन इक्वल टू और ये है ग्रेटर देन इक्वल टू. आपने पढ़ा होगा ये साइन, लेस देन इक्वल टू और ग्रेटर देन इक्वल टू. ध्यान दीजिएगा, अगर आप इसके सिंबल को ध्यान दो तो सम वॉट आपको सिमिलर लगेगा ये लेस देन इक्वल टू के, और इसी बेसिस पर आप समझ सकते हो कि सबसेट जो होता है वो लेस देन इक्वल टू के हिसाब से होता है. अगर आपको इसका लॉजिक पता हो, इस साइन का मीनिंग पता हो जो आपने टेन तक में पढ़ा है, कि कोई भी चीज जो इस वाले साइड से छोटी हो या उसके बराबर हो वो इस साइन को रिप्रेजेंट कर रहा है. इसी तरह ये भी वही है जो इधर लिखा हुआ है. किस साइड आपसे लिखा हुआ है आप ध्यान देना, आपसे लेफ्ट हैंड साइड में, इस सिंबल के लेफ्ट हैंड साइड में जो चीज लिखी हुई है वो इसके राइट हैंड साइड में जो लिखा हुआ है उससे छोटा होगा या बराबर होगा. बट कभी भी ऐसा नहीं हो सकता है कि ये वाला एलिमेंट, ये वाला जो भी सेट होगा वो इससे बड़ा हो जाए, because this one is subset of this.
रिमेम्बर दिस थिंग हाउ टू राइट x इज अ सबसेट ऑफ m. हम ये लिख रहे हैं, हम ये बोलने की कोशिश कर रहे हैं इंग्लिश में कि x इज अ सेट विच इज अ पार्ट ऑफ द ओरिजिनल सेट m. दिस इज द टोटल इंग्लिश स्टेटमेंट जिसको हम सिंबॉलिकली मैथमेटिक्स में सेट की लैंग्वेज में एक्सप्रेस करके आपको बता रहे हैं कि सेट में हम इसको सिंबॉलिकली इस तरह से लिखते हैं. क्लियर है आपको मीनिंग सबसेट का कि सबसेट क्या होते हैं. सबसेट आपका एक ऐसा सेट होता है जो ओरिजिनल सेट का एक हिस्सा है. ध्यान दीजिएगा इस चीज को. फर्दर हम इसमें थोड़ा सा आगे बढ़ रहे हैं कि सबसेट कैसे बनाए जाते हैं. सबसेट कैसे बनाए जाते हैं ध्यान दीजिएगा. फॉर्मेशन ऑफ सबसेट हम इसी एग्जांपल को ले रहे हैं एम वाले सेट को. हम एम के सबसेट लिखने की कोशिश कर रहे हैं. सबसेट ऑफ सेट एम, एम का सबसेट लिख रहे हैं. सबसेट लिखना मतलब क्या है? पार्ट लिखना. पार्ट में हमने दो चीजें ध्यान दी है अभी. एम्प्टी सेट इज अ सबसेट ऑफ एवरी सेट एंड दिस जेड, जेड इज व्हाट? अ होल ओरिजिनल सेट. मींस ईच सेट इज अ सबसेट ऑफ इटसेल्फ. ये दो चीजें तो रहेंगी रहेंगी इसके सबसेट में. और कौन कौन से पार्ट होंगे? जितने हिस्से हम इसके कर सकते हैं, जितने छोटे छोटे सेट्स हम इसके बना सकते हैं, वो सारे भी. तो हम स्टार्ट करते हैं एम्प्टी सेट से. पहला सबसेट, एम्प्टी सेट इज अ सबसेट ऑफ एवरी सेट. फिर सेकेंडली हमने हिस्से करने के छोटे छोटे सेट बनाने. तीन एलिमेंट है, पहले एक एक एलिमेंट का हम एक एक सेट बनाए. मतलब एक ये हो गया, एक ये हो गया, एक ये हो गया, एक एक एलिमेंट का. फिर दो दो एलिमेंट को ग्रुप करके हम सेट बनाए. ध्यान दीजिएगा, हमने ए कॉमा बी एक सेट बनाया, ए कॉमा सी एक सेट बनाया हमने, ठीक है ना, बी कॉमा सी एक सेट बनाया हमने. ठीक, क्या हम एक सेट बनाए सी कॉमा ए और बी कॉमा ए भी एक सेट बनाए हम? नहीं, नहीं बनाएंगे. ऑर्डर से सेट थोड़ी डिफरेंट हो जाएगा, वो तो वही सेट होगा. तो दो दो बार क्यों लिखें? हम तो एक ही बार लिखें, चाहे ए कॉमा बी लिखें चाहे बी कॉमा ए लिखें, हम तो एक ही बार लिखेंगे. तो ये इतने हिस्से हुए. अब क्या बच गया? द सेट इटसेल्फ इज अ सबसेट ऑफ इटसेल्फ. मतलब हर सेट अपने आप का सबसेट होता है. तो ये भी एक हिस्सा आया. टोटल कितने हिस्से हुए ध्यान से कीजिएगा. अगर बड़ा सेट होगा तो और हिस्से बनेंगे. आपको एक लॉजिक दिया, आप किसी भी ऑर्डर में इसको लिख सकते हो, लेकिन आपको एक तरीका बताया कि पहले एक एक इंडिविजुअल का बना लो, फिर दो दो का बना लो, फिर तीन तीन का बनाओ अगर और भी है तो, फिर उसके आगे बढ़ो. तो जितनी पॉसिबिलिटी होंगी वो आपकी बनती चली जाएंगी, तो कोई मिस नहीं होंगी. दीज आर द टोटल नंबर ऑफ सबसेट दैट कैन बी फॉर्म फ्रॉम द सेट एम. सो हाउ मेनी सबसेट्स आर देयर? कितने सबसेट्स हुए? काउंट करो. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and 8. टोटल कितने सबसेट्स आए? 8. इज देयर एनी मेथड टू कैलकुलेट द नंबर ऑफ सबसेट? यस, देयर इज अ फॉर्मूला प्रोवाइडेड टू कैलकुलेट द नंबर ऑफ सबसेट. वी हैव द फॉर्मूला नंबर ऑफ सबसेट के लिए. हमारे पास फॉर्मूला है 2 raised to the power कार्डिनल नंबर ऑफ द सेट. ध्यान दीजिएगा, कार्डिनल नंबर ऐसे ही लिखा जाता है. स्मॉल n लिखते हैं ब्रैकेट में वो सेट का नाम जिसका आपको कार्डिनल नंबर चाहिए. तो कार्डिनल नंबर हमें किस सेट का चाहिए? m का. m का कार्डिनल नंबर कितना है? हियर हमारे पास कार्डिनल नंबर ऑफ सेट m इज 3. देयरफॉर नंबर ऑफ सबसेट ऑफ सेट m इज कितना हो जाएगा? नंबर ऑफ सबसेट इस फॉर्मूले में लगाएंगे 2 raised to the power 3. तो ये कितना निकल के आया? 8. तो हाउ मेनी सबसेट वी है? वी हैव 8 सबसेट. क्लियर है आपको कि सबसेट कैसे निकाले जाते हैं, सबसेट किसको कहा जाता है? ठीक, अब इसी के बेसिस पर हम आपको दो छोटी चीजें और इसमें एड अप करके बताने जा रहे हैं कि प्रॉपर सबसेट क्या होता है और सुपर सबसेट क्या होता है. ध्यान दीजिएगा, इसी से रिलेटेड है. ये कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है, बहुत सिंपल सी चीज है. ठीक, ए जैसे इस वाले में हम लोगों ने कहा x इज अ सबसेट ऑफ m. x सबसेट है m का. ठीक है, x और z ही सबसेट है. ध्यान दीजिएगा, इन्हीं दोनों से हमको समझना है टॉपिक को कि एक x जो है वो भी सबसेट है m का और z भी जो है वो सबसेट है m का.
बट दोनों में कुछ फर्क है ये आपको भी समझ में आता है, z इज इक्वल टू m बट x इज नॉट इक्वल टू m, एग्जैक्टली x इज स्मॉलर देन m, आपको 100% ये चीज समझ में आ रही होगी और दिख भी रहा होगा, x जो है वो 100% है, तो आप x को ऐसे भी लिख सकते हो, आप x को ऐसे भी लिख सकते हो, यहाँ पे नीचे लाइन खींचने की जरूरत नहीं है, दैट मीन्स आप लिख सकते हो x इज लेस देन m, यहाँ पे x जो है वो प्रॉपर सबसेट हुआ, ये साइन जो है वो सबसेट का हुआ, ये साइन क्या बता रहा है आपको, इट इज अ सिंबल ऑफ सबसेट, और ये साइन आपको क्या बताएगा, प्रॉपर सबसेट, x इज ए प्रॉपर सबसेट ऑफ m, प्रॉपर सबसेट समझे, एग्जैक्टली अ पार्ट, इट इज नॉट इक्वल टू m, इट इज ऑब्वियसली 100% स्मॉलर देन m, एंड इट कंटेन द एलिमेंट ओनली एंड ओनली फ्रॉम m, दैट मीन्स नो अदर एलिमेंट इज देयर, देयर आर ओनली द एलिमेंट ऑफ m, आइदर सिंगल एलिमेंट मोर देन वन एलिमेंट बट नॉट टोटल एलिमेंट्स ऑफ m, देयर मस्ट बी सम एलिमेंट लेस देन m इन x, एंड दैट इज वाई x इज अ प्रॉपर सबसेट और x इज लेस देन m, ये हम कह सकते हैं, तो ये सिंबल जो है ये सिंबल किसका हो गया आपका, ये सिंबल हो गया प्रॉपर सबसेट का, सिंबल ऑफ प्रॉपर सबसेट, और ये सिंबल है सबसेट का, तो जब आपको सबसेट लिखना हो तो आप ये लिखोगे, लेकिन जब प्रॉपर सबसेट लिखना हो ये लिखोगे, पूरे चैप्टर में और इवन इन मैथमेटिक्स कई बार इन दोनों सिंबल्स को एक दूसरे की प्लेस पर यूज किया जाता है, ये दोनों सिंबल प्रॉपर सबसेट और सबसेट, और हम लोग हमेशा सबसेट की जगह कई बार इसको लगा देते हैं, कई बार इसको लगा देते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आपको मीनिंग पता होना चाहिए, आप कभी z के लिए नहीं लगा सकते, यू कांट राइट लाइक दिस कि z इज अ प्रॉपर सबसेट ऑफ m, ये लिखोगे नहीं, ये गलत हो जाएगा, इट्स अ रॉन्ग थिंग, बिकॉज z इज नॉट अ प्रॉपर सबसेट ऑफ m, ओनली x इज अ प्रॉपर सबसेट ऑफ m, z इज नॉट अ प्रॉपर सबसेट बिकॉज z has all the elements of m and that is why it is not less than m, it is less than and equal to m, it is possible but z is not less than m, but x is less than m, it is not equal to, so x is a proper subset, z is not a proper subset of m, remember this difference always and always. Now what is superset for x and m? Again, for x and m, if x is a subset of m, if x is a subset of m, then we may say that m is a superset of x. That is the meaning of superset, just reverse. Means m is a bigger set of x, and therefore we may say if x is a subset of m, we must say that m is a superset of x. Here, what it says here, x is subset of m and here m is superset of x. This is the difference or the meaning of superset and subset. So superset as well as proper subset, these are the terms which are interlinked with the subset. If you understand the meaning and basics of the subset, only then you are able to understand what is the proper subset and superset. Remember this thing? Ye bahut important topic hai. Keep this topic in mind and if you have any confusion, please freely ask me. It is very very important to understand the subset for the further studies. For further classes of the set and other classes, you need to understand the meaning of the subset. For every proving which we require, which we do further in the classes of the set, we need the concept of the subset very very clearly. So understand this topic and if you have any queries, please ask me. Thanks for this class.